हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अगर फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। हम डिस्कस कर रहे थे कार्डियोवैस्कुलर रिलेटेड टर्मिनोलॉजी। उसी पार्ट को कंटिन्यू करते हुए हम आज डिस्कस करेंगे एक बेसिक टर्म्स के बारे में जो कि कार्डियोवैस्कुलर से रिलेटेड है। हार्ट साउंड। हार्ट साउंड होती क्या है, क्या कब ये सुनने को हमें मिलती है और कितने टाइप्स की होती है, कौन कौन सी कंडीशन में ये नॉर्मल होती है, कौन कौन सी कंडीशन में ये अब नॉर्मल होती है। तो उसको जस्ट हम आज सुपरफिशियली डिस्कस करेंगे क्योंकि अभी हम ओनली टर्म्स ही देख रहे हैं, जस्ट हमारा बेस क्लियर करने के लिए, इसलिए हम डिटेल से नहीं जाएंगे, बट ट्राई करेंगे कि आपको इजीली समझ में आ जाए। तो स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का लेक्चर, हार्ट साउंड। तो अगर हम बात करें कि हार्ट साउंड होती क्या है, तो द साउंड जनरेटेड और प्रोड्यूस ड्यूरिंग द बीटिंग ऑफ द हार्ट। जब हमारा हार्ट बीट करता है, या हम बोल सकते हैं हमारा हार्ट जब पंप करता है, उस टाइम जो साउंड प्रोड्यूस होती है हमारी बॉडी में, उसे हम क्या बोलते हैं, हार्ट साउंड या कार्डियक साउंड भी आप बोल सकते हैं। जनरली जब हम स्टेथोस्कोप के द्वारा सुनते हैं, आप सुनोगे या इन फ्यूचर आप देखोगे, तो जो लब डब के साउंड हम नॉर्मली हियर करते हैं, उस साउंड को हम क्या बोलते हैं, हार्ट साउंड या कार्डियक साउंड। स्टेथोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके द्वारा बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में डिफरेंट टाइप की साउंड को सुना जाता है। आपने देखा होगा, इन फ्यूचर आप उसको यूज करोगे। तो हार्ट साउंड जनरली क्या होती है, सिंपली जब हार्ट हमारा बीट करता है या हार्ट जब पंप करता है, उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे हम क्या बोलते हैं, हार्ट साउंड बोलते हैं। अब ये कितने टाइप्स की होती है ये, और ये कब कब प्रोड्यूस होती है, तो वो भी एक बार हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट साउंड और S1, देखो सिंपली यहाँ पे सिंपली नाम दिया हुआ है, फर्स्ट साउंड, सेकंड साउंड, थर्ड साउंड एंड फोर्थ साउंड। जो फर्स्ट साउंड है उसको हम S1 से भी इंडिकेट करते हैं, S यानी साउंड 1, S1। ये क्या होती है, वो कब बनती है, इट इज़ ड्यू टू एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल क्लोजर, इट इज़ कंपोज्ड ऑफ T1 एंड M1। ये किसकी वजह से बनती है अगर हम बात करें तो फर्स्ट हार्ट साउंड बनती है हमारा जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल, जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल हमने पढ़ा था वॉल वाला लेक्चर में, जो ट्राइकस्पिड वॉल और बाइकस्पिड वॉल है, जिसको हमने मिट्रल वॉल भी बोला, बाइकस्पिड वॉल को। तो वो वॉल हमारे हार्ट में जब क्लोज होते हैं, बंद होते हैं, उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट साउंड और S1। फर्स्ट हार्ट साउंड और S1 बोलते हैं जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल बंद होते हैं हमारे कार्डियक साइकिल के दौरान। इट इज़ कंपोज्ड ऑफ T1 और M1। T1 और M1 क्या, T यहाँ पे ट्राइकस्पिड के लिए है और M यहाँ पे मिट्रल वॉल के लिए। तो ट्राइकस्पिड वॉल और मिट्रल वॉल दोनों एक साथ ही क्लोज होते हैं, ये आपको स्पेशली याद रखना। तो दोनों वॉल जब क्लोज होते हैं, उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, फर्स्ट कार्डियक साउंड या फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसे हम क्या बोलते हैं, S1 भी बोलते हैं। नेक्स्ट है सेकंड साउंड और S2 साउंड। इसको S2 से इंडिकेट करते हैं, या हम बोल सकते हैं सेकंड हार्ट साउंड या सेकंड कार्डियक साउंड। इट इज़ कोज्ड बाय क्लोजर ऑफ सेमीलुनर वॉल, इट इज़ कंपोज्ड ऑफ A2 एंड P2। तो ये कब बनती है या किसकी वजह से बनती है, तो क्लोजर ऑफ सेमीलुनर वॉल। देखो हार्ट में जो भी साउंड बन रही है वो वॉल, नॉर्मल साउंड की अगर हम बात करते हैं, जो वॉल क्लोज होते हैं उस दौरान ही बनती है। जो फर्स्ट साउंड है हमारी वो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल बंद होने की वजह से हो रही है, और जो सेकंड साउंड है वो सेमीलुनर वॉल बंद होने की वजह से हो रही है। अच्छा, सेमीलुनर वॉल कौन से हैं, सेमीलुनर वॉल हमारे आयोटिक वॉल और पल्मोनरी वॉल जो हमने डिस्कस कर लिया ऑलरेडी, उन वॉल को हम क्या बोलते हैं, सेमीलुनर बोलते हैं। अच्छा, सेमीलुनर क्यों बोलते हैं, सेमी यानी हाफ, और लूनर, लूनर मीन्स लूनर वर्ड फॉर द मून, मून यानी चंद्रमा होता है, जो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम लूनर। तो हाफ चंद्रमा, ये हम बोल सकते हैं अर्धचंद्राकार शेप के होते हैं आयोटिक वॉल और पल्मोनरी वॉल, इसलिए यहाँ पे वर्ड यूज किया सेमी लूनर वॉल। तो ये सिंपली आपको याद करना। तो जब सेमी लूनर वॉल, या हम अदर लैंग्वेज में बात करें कि आयोटिक वॉल और पल्मोनरी वॉल जब क्लोज होते हैं, उस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होता है हमारे हार्ट में, उसे हम क्या बोलते हैं, सेकंड कार्डियक साउंड और S2। S1 और S2 दोनों नॉर्मल साउंड है जो कि हमारे कार्डियक साइकिल के दौरान प्रोड्यूस होती है। नेक्स्ट है थर्ड कार्डियक साउंड और S3 एंड फोर्थ कार्डियक साउंड और S4। थर्ड साउंड और फोर्थ साउंड दोनों ही अब नॉर्मल साउंड होती है, जो कि एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम बोले इन दोनों को तो एक अलग से नाम दे दिया जाता है इनको, यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड। ये दोनों तो क्या हो गए हमारी
नॉर्मल हार्ट साउंड होती है, और ये एक्स्ट्रा, जब हार्ट में कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी होती है या कुछ अबनॉर्मलिटी होती है उस दौरान अगर जो साउंड प्रोड्यूस होती है उनको हम क्या बोलते हैं, एक्स्ट्रा कार्डियक साउंड, जो कि हमारा थर्ड कार्डियक साउंड S3 और फोर्थ कार्डियक साउंड S4 होगा। तो S3 कब बनता है, इट इज हियर्ड व्हेन वेंट्रिकुलर कॉम्प्लियंस डिक्रीज्ड। जो वेंट्रिकल होता है हमारा हार्ट का पार्ट, वेंट्रिकल जो लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड में होते हैं, तो उनका कॉम्प्लियंस कम हो जाए। डिक्रीज होना मीन्स कम होना, कॉम्प्लियंस, अगर हम कॉम्प्लियंस वर्ड की बात करें तो कॉम्प्लियंस वर्ड मीन्स है स्पांड होना, जो उसका स्पांड होने की कैपेसिटी है या उसके जो फैलने की कैपेसिटी, एक प्रकार से हम बोल सकते हैं जो उसकी स्प्रेड होने की कैपेसिटी है किसकी, वेंट्रिकल की, वो कम हो जाती है। तो वो कम होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उस साउंड को हम क्या बोलते हैं, थर्ड कार्डियक साउंड या S3। ये समटाइम नॉर्मल होता है और समटाइम अबनॉर्मल होता है। नॉर्मल किस कंडीशन में होता है, जब एज लेस देन 30 ईयर हो कोई किसी एडल्ट की, या हम बोल सकते हैं कि एज लेस देन 30 ईयर होती है, उस एज में ये समटाइम नॉर्मल सुनने देखने को मिलती है। और एक और कंडीशन, जो एथलीट होते हैं, जो भी एथलीट्स होते हैं, खिलाड़ी होते हैं, उनमें भी ये साउंड नॉर्मल देखने को मिलती है। और अगर हम बात करें अब नॉर्मल कब देखने को मिलती है, जो हार्ट फेलियर वाली कंडीशन होती है, हार्ट फेलियर वाली, उस कंडीशन में ये अब नॉर्मली में देखने को मिलती है। जब हम डिटेल से डिस्कस करेंगे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, उस टाइम हम पूरा डिटेल से डिस्कस करेंगे कि हार्ट फेलियर में ये इस प्रकार का साउंड देखने को क्यों मिलता है, और एथलीट में भी इस प्रकार का साउंड देखने को नॉर्मली क्यों मिलता है। तो वो डिटेल्स की बातें हम फर्दर ऑन क्लासों में डिस्कस करेंगे। जस्ट अभी आपको क्लियर रखना है कि थर्ड कार्डियक साउंड क्या होती है और कब प्रोड्यूस होती है, और किस कंडीशन में नॉर्मल होती है और किस कंडीशन में अब नॉर्मल होती है। सिंपली अभी आपको इतना ही याद रखना। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ कार्डियक साउंड, या हम बोल सकते हैं S4। ये क्या होती है, इट इज हियर्ड ऑन आर्ट्रियल सिस्टोल व्हेन रेजिस्टेंट टू वेंट्रिकुलर फीलिंग इज प्रेजेंट। क्या मीन्स हुआ इसका, ये कब सुनने को मिलती है, जब आर्ट्रियल, जो हमारा हार्ट होता है उसमें 4 चैम्बर होते हैं। जो अपर चैम्बर होते हैं उनको हम एट्रियम बोलते हैं, और जो लोअर चैम्बर होते हैं उनको वेंट्रिकल बोलते हैं। जो अपर चैम्बर है या अपर चैम्बर को हम बोलते हैं एट्रियम। जब एट्रियल सिस्टोल होता है, कार्डियक साइकिल का जो सिस्टोलिक फेज होता है एट्रियल वाला, अगर स्पेशली बात करें तो उस दौरान जब भी सिस्टोल हुआ और उस कंडीशन में वेंट्रिकल है हमारे, जो वेंट्रिकल रेजिस्टेंस कर रहे हैं, नॉर्मली वेंट्रिकल रेजिस्टेंस नहीं करते। अगर नॉर्मल अडल्ट की बात करें तो उसमें वेंट्रिकल रेजिस्टेंस नहीं करते, जितना एट्रियम के थ्रू ब्लड बॉल के थ्रू, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल के थ्रू वेंट्रिकल में जाता है, वो उतना ब्लड वहाँ पे रिसीव करते हैं और उसको फिर सेमिलुनर वॉल के द्वारा पंप आउट करते हैं नॉर्मली। बट इन सब कंडीशन जो कि अब नॉर्मलिटी होती है, उस दौरान जो हमारे जो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल के द्वारा जो ब्लड वेंट्रिकल में आता है फ्रॉम द एट्रियम, उस ब्लड के सामने रेजिस्टेंस आ जाता है। एक प्रकार से हम बोल सकते हैं प्रेशर आ जाता है, पूरी तरीके से उनको नहीं आने दिया जाता। किसको, ब्लड को, कहाँ से, एट्रियम से वेंट्रिकल में नहीं आने दिया जाता। तो उस टाइम जो अबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होती है उसको हम क्या बोलते हैं, फोर्थ साउंड, या हम बोल सकते हैं S4। ये ऐसा किस केस में देखने को मिलता है, तो मैं एग्जाम्पल जस्ट बता देता हूँ आपको। जब वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी होती है, वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी, ये एक डिजीज कंडीशन होती है जिसमें वेंट्रिकल की जो वॉल होती है, जो वेंट्रिकल की वॉल, मैं वॉल WALL वॉल की बात कर रहा हूँ, जो उसकी सरफेस होती है, हम बोल सकते हैं उसकी जो दीवार होती है वो, और जो उसका सेप्टम होता है वेंट्रिकल का, उसमें हाइपरट्रोफी वर्ड मीन्स होता है जो उसमें प्रेजेंट होती है सेल, जो कोशिका होती है उसकी साइज में इंक्रीज हो जाती है, साइज आकार में वृद्धि कर लेती है, उस कंडीशन को बोलते हैं हाइपरट्रोफी। तो वेंट्रिकल की जब कोशिका हाइपरट्रोफी हो जाती है तो उसकी वॉल काफ़ी थिक हो जाती है, तो उसकी वजह से रेजिस्टेंस बनता है, और रेजिस्टेंस बनने की वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, फोर्थ कार्डियक साउंड। तो ये एक डिजीज कंडीशन है, तो उस टाइम ही प्रोड्यूस होती है। तो सिंपली आपको याद रखना, फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड, जिसे हमने S1 और S2 बोला, वो दोनों नॉर्मल हार्ट साउंड है जो कि स्टेथोस्कोप के द्वारा नॉर्मली सुनने को मिलती है। अच्छा, जिसको हम लब और डब नाम से भी जानते हैं। स्पेशली आपको याद रखना, जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसे हम लब भी बोलते हैं, LUB, लब। एंड सेकंड कार्डियक साउंड को हम क्या बोलते हैं, WDUB, डब। ये भी याद रखना, जब आप
हियर करोगे लब डब करके ऐसे साउंड आता है जो नॉर्मल हार्ट साउंड होता है। जो लब वाला साउंड होता है वो तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल क्लोज होते हैं उस टाइम सुनने को मिलता है, और जो डब वाला साउंड होता है वो सेमिलुनर वॉल, सेमिलुनर कौन से, आयोटिक वॉल और पल्मोनरी वॉल है वो बंद होते हैं तब देखने को मिलता है। तो लब और डब भी आपको याद रखना कि लब साउंड S1 को बोलते हैं एंड डब साउंड S2 को बोलते हैं। और बाकी हमारा जो थर्ड साउंड है और फोर्थ साउंड दोनों अब नॉर्मल साउंड है। मैंने आपको बता दिया ये नॉर्मल होता है। थर्ड साउंड सम केसेस में वो जो मैंने बता दिया कि किसी एडल्ट की एज लेस देन 30 ईयर है और उसमें अगर ये देखने को मिल रही है तो नॉर्मल है, और कोई एथलीट है या कोई खिलाड़ी है तो उसमें भी ये नॉर्मली देखने को मिलती है। बाकी अब नॉर्मल कब देखने को मिलती है वो मैंने हार्ट फेलियर आपको एक कंडीशन बता दी है। फोर्थ हार्ट साउंड वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी होती है तब देखने को ये मिलती है। तो ये नॉर्मल हमारी हार्ट साउंड होगी। अच्छा, यहाँ पे जो काउंटिंग है उनसे आपको कंफ्यूज नहीं होना। T1 क्यों बोला, क्योंकि ये फर्स्ट साउंड है। M1 क्यों बोला, क्योंकि ये S1 साउंड है, फर्स्ट हार्ट की साउंड है। क्योंकि डब से पहले लब आता है, लब डब, तो लब पहले है इसलिए इसको S1 बोला है या T1 बोला है या M1 बोला है। और इसको T2 क्यों बोला, क्योंकि ये सेकंड साउंड है। डब डब जो कि लब के बाद आता है सेकंड साउंड है, इसलिए यहाँ पे S2 बोला है। या ये जो आयोटिक वॉल होता है तो उसके लिए यहाँ पे टू बड़ी S2 है इसलिए यहाँ पे 2 लिखा हुआ, और यहाँ भी 2 इसलिए लिखा हुआ क्योंकि ये सेकंड हार्ट साउंड है। तो इनमें आपको कंफ्यूजन नहीं होता, ये जो सिंपल टर्मिनोलॉजीज है। तो ये आज का हमारा लेक्चर था हार्ट साउंड से रिलेटेड। इसमें किसी भी प्रकार का डाउट होता है आप हमें क्लियरली कमेंट करके बता सकते हैं। इसी प्रकार बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। थैंक यू सो मच।